फ्रेंड्स, नाइस इन्फॉर्मेशन चैनल पे आप लोग का एक बार से फिर से स्वागत है। जिससे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है उसके लिए थैंक यू। जिसे नहीं किया वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, क्योंकि मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आता हूँ हेल्थ वेल्थ सिक्योरिटी मनी, आज मैं लेके आया हूँ हेल्थ से रिलेटेड ऐसा वीडियो लेके आया हूँ जिससे लगभग सभी लोग नॉर्मली परेशान रहते हैं घरों में। जी हाँ, खांसी से। अगर आप खांसी से परेशान हैं तो आपके लिए मैं एक ऐसा सिरप लेके आया हूँ जो कि होम्योपैथिक की SPL वर्ड्स क्लास होम्योपैथी बनाती है। और चाहे किसी भी तरीके की खांसी हो, इसकी कंटेंट है, इसकी मेडिसिन है, आप देख सकते हैं ये सब इसमें मेडिसिन पड़ी हुई है। और ये प्योर होम्योपैथिक सिरप है और ये होम्योपैथिक स्टोर पे अवेलेबल होता है, आराम से मिल जाएगा। चाहे कैसा भी इसमें कफ आपके आ रहा हो, खांसी हो, इसको यूज़ करें, उसके रिज़ल्ट ज़रूर आएंगे, आप देखिए। और इसमें देखिए मैं आपको बता दूं कि इसको इंडिकेशन जो है, जैसे सूखी खांसी होती है, किसी की बलगम वाली खांसी होती है, प्रोडक्टिव कफ, किसी को स्मोक कफ यानी कि अगर सिगरेट का स्मोकिंग करता है उसकी खांसी आती है, ठीक है। कफ एसोसिएटेड विथ लर्जिंग ब्रोनाइटिस एंड ट्रैक्सिस, तो ये कुल मिला के सभी प्रकार की खांसी पे वर्क करता है और बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और इसको लगभग सभी लोग ले सकते हैं। और इसकी डोजेस की मैं बात बताऊं तो जो एडल्ट्स हैं वो 5 ml, चिल्ड्रन जो है 2.5 ml, 4 टाइम्स ए डे और प्रिस्क्राइब्ड बाय द फिजिशियन। और इसमें दिया हुआ है अगर आपको इसका बेस्ट रिज़ल्ट चाहिए है तो इसको आप ल्यूक वार्म वाटर यानी कि सिरप पी लें, उसके बाद हल्का सा गर्म पानी पी लें तो उसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट आते हैं। और ये होम्योपैथिक मेडिसिन है। और इसकी मैं आपको प्राइस दिखा दूं तो ये 60 ml का 50 रुपीज़ का है। ये देखिए, कोई ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, नॉर्मल कोई भी आदमी इसको परचेज़ कर सकता है। तो अगर आप खांसी से परेशान हो, खांसी नहीं जा रही हो, तो उसका ज़रूर यूज़ कीजिए, क्योंकि मैं वही आप लोगों को वीडियो बताता हूँ, प्रोडक्ट बताता हूँ जो मैं खुद यूज़ करता हूँ। देखिए मेरा छोटा बेबी है, ये मेरा छोटा बेबी लेटा हुआ है, उसको मैं यही सिरप दे रहा हूँ क्योंकि इसको ठंडक हो गई थी, खांसी नहीं जा रही थी। तो ये भी 2 महीने का नहीं, 2 महीने का भी नहीं है, तो मैं इसको ये 1 ml दे रहा हूँ दिन में 3 बार, ठीक है। बाकी जो बड़े हैं वो 5 ml दिन में 4 बार ले सकते हैं। जो 3 महीने से ऊपर है, 4 महीने 5 महीने का है, तो 2.5 ml भी ले सकते हैं। और होम्योपैथिक मेडिसिन है और हर जगह आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। तो अगर खांसी से परेशान तो इसको एक बार ये सिरप ज़रूर यूज़ करके देखें, आपको उसमें ज़रूर खांसी में आराम मिलेगा, चाहे किसी भी तरीके की खांसी हो। और इसको सभी लोग ले सकते हैं। तो मेरा ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। थैंक यू।